अभी जैसे हम लोग कोई नई सीरीज अगर साइंस को लेकर सोचा जा रहा है तो ऐसा क्या दिया जाए नई सीरीज में यूट्यूब पर? जैसे 2 चैप्टर कराना सर, फिर वही तो फिर हम अपना नहीं, 2 कंपैरिजन चैप्टर रीडर से 2 नहीं से कर 3 दिनों में पाएंगे 1 चैप्टर होगा एग्जाम में। साइंस में 1-2 चैप्टर उठाना पड़ेगा। यूनिट एंड मेजरमेंट 9-10 में है ही नहीं। शमशीरें तो क्या टूटी शमशीरों से ही हो